एक बारिश का कतरा बादल से टपका, लेकिन जब उसने समंदर की चौड़ाई देखी तो शर्मिंदा हो गया और अपने दिल में कहने लगा, इस समंदर के सामने मेरी क्या हैसियत है, इसके होते हुए तो मैं न होने के बराबर हूँ। जब उस बारिश के कतरे ने अपने आप को हिकारत की नजर से देखा तो एक सीपी ने उसे अपने मुंह में ले लिया और दिलो जान से उसकी परवरिश की। थोड़े ही दिनों में वो बारिश का कतरा एक कीमती मोती बन गया और बादशाह के ताज की जीनत बना। बिल्कुल यही हाल हम इंसानों का है। अगर हम अपने अंदर से गुरूर, तकब्बुर और अहंकार को निकाल फेंके और आजिजी व इनकिसारी इख्तियार करें तो यकीन जानिए सारी दुनिया हमें इज्जत व एहतराम की निगाह से देखेगी।